एक अल्लाह वाले, उनसे किसी ने पूछा, हजरत तूफान, परेशानियां, हादसात ने मेरी कमर को दोहरा कर दिया, मुझे वक्त से पहले बूढ़ा कर दिया और मुझे नाकामियों धकेल दिया। तो फरमाया, जब बारिश हो ना 27 दफा पढ़ लिया कर, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वली वालिदैया वलिल मोमिनीना वल मोमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। फरमाया 27 दफा पढ़ लिया कर। और फिर फरमाया, चाहे जिस वक्त पढ़, ये 27 कबूल है, लेकिन बारिश के वक्त कबूलियत